गौतम जी, आप कहां पर हैं? आपके आने वाला कॉल बहुत ही देर से बज रहा है मिस्टर गौतम जी। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। आप जल्द से जल्द फोन को रिसीव करें। मिस्टर गौतम जी, प्लीज पिकअप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है मिस्टर गौतम जी। कृपया करके आप जल्द से जल्द फोन को रिसीव करें। मिस्टर गौतम जी, प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल।